भाई साहब इस ट्रैक्टर में पीछे जो बैठा हुआ बंदा को देखो यार भाई, किस प्रकार से ट्रैक्टर से नीचे गिर जाता भाई, और पहिए के नीचे आते आते बच जाता भाई। ये देखो यार भाई साहब, ये न्यू ड्राइवर जो है सो 4x4 ट्रैक्टर को रोड पे ले जाने का प्रयास कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखो भाई साहब 4x4 की मदद से देखो भाई, पीछे वाला बंदा देखना, ठीक है, कहाँ पे जा रहा है भाई, इस प्रकार से नीचे गिर रहा 4x4 के कारण से। देखो कितना स्पीड में आ रहा है भाई साहब।